में हम आपको बताएंगे कि अगर आपके मोबाइल में जो कीबोर्ड में साउंड आता है, जैसे इस पर कुछ भी टच करते हैं तो इस पर साउंड आ रही है, आवाज़ आ रही है, तो कीबोर्ड का साउंड को अगर आप बंद करना चाहते हैं, ऑफ करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। तो इस वीडियो को आप शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। तो आपको क्या करना है, सिंपली आपको अपने मोबाइल के सेटिंग्स में चले जाना है। जैसे आप अपने मोबाइल के सेटिंग्स में जाएंगे तो सेटिंग्स में जाने के बाद क्या करना है, यहाँ पे आपको दिखाई देगा साउंड एंड वाइब्रेशन। तो साउंड एंड वाइब्रेशन में आप जाएंगे तो जैसे इस पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको तीसरे नंबर पे दिखाई देगा सिस्टम साउंड। तो आप जैसे सिस्टम साउंड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा सैमसंग कीबोर्ड। तो आपको क्या करना है, इसको इस तरीके से डिसेबल कर देना है, बंद कर देना है। इसके बाद आपका जो कीबोर्ड का साउंड है वो बंद हो जाएगा। इस तरीके से आप अपने कीबोर्ड के साउंड को बंद कर सकते हैं। तो अगर यहाँ पे वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।